हेलो फ्रेंड्स समस्त को नमस्कार। चलित सेप्टेम्बर मास 17 तारिख आमर यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी महोदय 75तम जन्मदिवस उपलक्षे आम ओडिशा सरकार को निर्देश क्रमे सारा 30 जिले में वृक्षरोपण कार्यक्रम रही जहाँकि से गोटे दिन में 75 लाख वृक्षरोपण करा जिवो। तो वर्तमान आम ओडिशा रे थिबा विभिन्न डिविजन रु फॉरेस्ट डिविजन रु चारा गुड़िक बंटन कार्यक्रम जारी रही। तो आपण मानकु जो मानकु चारा दरकार आगामी प्रोग्राम निमंते चारा दरकार थिबो तो आपण माने निकटस्थ रेंज ऑफिस को किंबा आपणकर जो पंचायत को जोगाजोग करंतु। तो आपण मानकु पुनर्बार सूचई देबा पई चाहे जे आपण माने डायरेक्ट आपण मान निकट थिबा रेंज ऑफिस किंबा पंचायत ऑफिस को जोगाजोग करंतु सेठी आपण मान को चारा दिया जीव। वर्तमान रेंज ऑफिस रु माने आम सारा ओडिशा रे थिबा विभिन्न फॉरेस्ट डिविजन रे थिबा रेंज ऑफिस रु पंचायत ऑफिस को चारा डिस्ट्रीब्यूशन चली। तो जो मान को दरकार तो आपण मान को समस्त को अनुरोध रेंज ऑफिस को नचेत पंचायत ऑफिस को जोगाजोग करंतु। चलंतु आमे समस्त मिलीमिशी यही मेगा कैंपेन को यही जो आमर नेचर संरक्षण निमंते प्रकृतिर संरक्षण निमंते जो वृक्षरोपण कार्यक्रम हवा जाऊँगी आगामी 17 तारिख रे। तो चलंतु आमे समस्त यही कैंपेन रे जोग देबा एवं आमर प्रकृतिर संरक्षण निमंते आगेबा। तो समस्त को धन्यवाद, नमस्कार, वंदे उत्कल जननी, जय हिंद, जय भारत।